थ्री फेस पैनल का जो है आज ये प्लांट जो है आपका पत्थर जो पैकिंग होता है उसका तैयार किया जाता है नया पैकिंग के साथ में। तो जो भी पैनल का कार्य था, वायरिंग था, आज ये खत्म हो चुका है। बता दें इस मेन पैनल में कि ये रहा हमारा थ्री फेस चेंजर जो 250 एम्पीयर का एक्सचेंजर है, और ये रही हमारी MCB 250 एम्पीयर की MCB है। और ये जो है फ्यूज हमारा रहा तीनों फेस के लिए, और ये इसके अंदर जो है बेस बार। इसके कनेक्शन जो है ये वाली जो पॉइंट थी दिख रही है आपको L1 L2 L3, और ये जो है न्यूट्रल के लिए। इसमें जो है जनरेटर का जो है कनेक्शन किया जाएगा। और ये रहा आपका AC पॉइंट। यहाँ तीनों फेस जो है AC के लिए जोड़ा जाएगा, AC का दिया जाएगा। और ये फ्यूज के द्वारा निकल करके और ये डायरेक्ट जो है आ रहा है MCB में। MCB के द्वारा फिर जो है ये पूरा चेंजर में आ रहा है, और चेंजर से जो है ये हमारा सप्लाई जो है आउट हो रहा है। बड़े ही सावधानी से इसका कनेक्शन अगर आप करें तो इसका कनेक्शन जो है थ्री फेस का बहुत इजी कनेक्शन होता है। केबल जो है मिलाना होता है और कुछ नहीं, केबल हम मिलाते जाएंगे, हमारे तीनों फेस बराबर जो है MCB में पहुँच जाएंगे। ये आ गए यहाँ पे हमारा तीनों फेस। कार्य जो आज खत्म हो गया। इससे जो है हमारे RO के जो बोतल होते हैं 1 लीटर वाले, वो यहाँ से निकलेंगे पैकिंग हो करके और सीधे जो यहाँ पे जम हो जाएंगे। ये है इसकी मशीन दिखा रहे हैं जहाँ पे जो है पैकिंग होती है। और चैनल हमारे चैन के द्वारा जो है बोतल जो है यहाँ से इस जगह पे हमारी बोतल आएगी, ढक्कन पैक होगा यहाँ से। ये एरिया रहा आपके वाटर का, ये एरिया रहा आपके वाटर का, जहाँ से जो है इसमें से वाटर आएंगी। पानी की पाइप जो आप देख रहे हैं, इससे पानी की पाइप निकलते हैं चेम्बर में। उसके बाद जो है इसके द्वारा जो है यहाँ से वाल्व दे रखा है, वाल्व के द्वारा जो है सीधे जो है नीचे कूप में आएगा, और यहाँ से यहाँ पर हमारे बोतल रहेंगे जिससे भरेगी और यहाँ से वहाँ जाएगी। ढक्कन भी इसी हिस्से में लगेगा हमारा। फेस के पैनल और थ्री फेस के वायरिंग के लिए अगर संपर्क करना है तो हमारे नंबर है 7990366226।